करके खा रहा है। को दीदी बहुत कंचन लग रहा है। बेटा डांस दिखाओ, न्यू स्टाइल का डांस हो जाएगा, ऐसे मुंह में जुट्टा लगा के। ओहो कितना सुंदर लग रहा है। गोकुल धाम ब्रज का वासी कान्हा नंद किशोर, कोई कहे चित चोर, कोई कहता माखन चोर। चोर चोर माखन चोर यही है, चलिया माखन चोर। गोकुल धाम ब्रज का वासी कान्हा नंद किशोर, मटकी फोड़ी जिसने हमारी वो नहीं कोई और। चोर चोर माखन चोर यही है, चलिया माखन चोर। नेहा लगावे गैया मुझको आप ही दूध पिलाती, पकड़ पकड़ गोकुल की गोपिन माखन आप खिलाती। झूठो दोष लगावे साथी बिठा बतावे शोर। चोर चोर माखन चोर यही है। देखो गोलू कितना अच्छा अच्छा कटोरी में रख के खाता है। पोहा और अमरूद मिक्स करके खा रहे हो ना तुम लोग? ऐसे कौन खाता है? आना मैं नहीं अच्छी खा रही। और दोनों के मुंह में दिखाओ कितना सारा जुट्ठा लगा हुआ है। कौन है इतना ब्यूटीज बेबी? इतना ब्यूटीज बेबी कौन है जिसके मुंह में ढेर सारा जुट्ठा लगा हुआ है? गोपी एक्शन सीन क्यों कर रही है? ऐसे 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 इसमें से पूरा मूंगफली गायब कर दिया है। ओ मेरे को तो नहीं दिया है। क्या? बाय ब्यूटीज, बाय ब्यूटीज, बाय ब्यूटीज, बाय ब्यूटीज।